और दुनिया में कहीं और ना पाए जाने वाले जीवों की विभिन्न प्रजातियों को खाना प्रदान करते हैं। यहाँ के बड़े जानवर आपका ध्यान जरूर आकर्षित करेंगे, लेकिन अगर आप थोड़ा गौर से देखें तो आपको घास के अंदर रेंगता हुआ एक और जीव भी दिखाई देगा। अफ्रीका 600 से भी ज्यादा सांपों की प्रजातियों का घर है, जिनमें से एक को आज इतनी भूख लगी है जितनी महीनों तक सूखा पड़ने के बाद किसी को लग सकती है। ब्लैक माम्बा दुनिया का सबसे तेज